को यहाँ टेबल पर रख देता हूँ और देखता हूँ कौन कौन मेरे ऑफिस में ईमानदार है। जल्दी से दरवाजे के पीछे छुप जाता हूँ और इनका पीछे से वीडियो भी बना लूंगा। पता नहीं बॉस ने किस वजह से बुलाया है। हेलो बॉस, कहाँ चले गए आप? क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? शायद बॉस यहाँ नहीं है, पता नहीं कहाँ चले गए। अरे बाप रे, इतने सारे पैसे, मुझे तो मजा आ गया। एक काम करती हूँ, इनमें से कुछ पैसे मेरे रख लेती हूँ और अभी कुछ ही दिनों में दीपावली भी आ रही है तो मैं मेरे लिए नई ड्रेस लेकर आ जाऊंगी। चलो अब चलती हूँ, पता नहीं बॉस कब आ जाए। पता नहीं आज बॉस ने मुझे क्यों याद किया। बॉस सुनिए ना, कहाँ चले गए आप? यार बॉस भी पता नहीं कहाँ कहाँ चले जाते हैं। अबे तेरी, ये क्या इतने सारे पैसे? मैं तो मेरी लाइफ में पहली बार देख रहा हूँ। एक काम करता हूँ, बॉस तो है ही नहीं यहाँ पर, तो इनमें से कुछ पैसे लेकर निकल जाता हूँ और फिर मेरी मम्मी के लिए नई साड़ी लाऊंगा। गल्लू बेटा जल्दी निकल यहाँ से, नहीं तो फिर बॉस आ जाएंगे। आज पता नहीं बॉस किस काम के बारे में मुझसे बात करेंगे। यार ऑफिस में तो बॉस ही नहीं है। चलो आवाज लगाती हूँ। हेलो बॉस, सुनिए ना, लगता है बॉस तो कहीं चले गए हैं। ओह माय गॉड, बॉस के पैसे तो यहीं पर रह गए। मुझे तो ऐसा लगता है कि बॉस यहाँ पर अपने पैसे छोड़कर घर चले गए या फिर कभी भूल कर भी चले गए होंगे। एक काम करती हूँ, इस डिब्बे को लगा देती हूँ और इसको यहीं पर छोड़कर चली जाती हूँ। सीमा यहीं रुको। बॉस आप यहाँ। हाँ सीमा, मैं देख रहा था कि अपने ऑफिस में कौन कौन ईमानदार है, लेकिन आज तुमने तुम्हारी ईमानदारी साबित कर दी और यह वीडियो देखो, टीना और योगेश दोनों तो